तो आज मैं एक पीसी बिल्ड करने वाला हूँ Ryzen 5 8600G के साथ में, और इसके पार्ट्स देख लेते हैं क्या क्या कंपोनेंट्स हम लोग यूज़ करने वाले हैं। तो मदरबोर्ड हम लोग यूज़ करने वाले हैं MSI B650M। ये AM5 पर बेस्ड है मदरबोर्ड। नए प्लेटफॉर्म पर बनाएंगे CPU। और ये हमारी मदरबोर्ड है कि मैंने एक वेबसाइट से मंगवाई थी, एलीट हब्स। बहुत बढ़िया वेबसाइट है, अगर आप लोग यूज़ करना चाहें तो आप भी यूज़ कर सकते हैं। रैम है हमारी टीम ग्रुप की 16 GB की सिंगल स्टिक है, बाद में 1 स्टिक इंक्रीज़ कर लूँगा मैं। ये है हमारा प्रोसेसर, 18,000 रुपये का पड़ेगा आपको। इसमें GPU इनबिल्ट है। 500 GB की SSD इसमें यूज़ करने वाले हैं, क्रूशियल की P3+। आप लोग और बेटर SSD यूज़ करना चाहते हैं तो और बड़ी SSD लगा सकते हैं। मिनिमम 500 GB में रिकमेंड करूँगा। और ये होने वाला है हमारा केस कंप्यूटर का, बहुत बढ़िया है ये, बढ़िया चमचमाती लाइटें जलती हैं इसमें। ये होने वाली है हमारा मॉनिटर। मॉनिटर बढ़िया है, मैट स्क्रीन है इसकी, मैं खुद भी यूज़ कर रहा हूँ, बहुत बढ़िया मॉनिटर है। और एलीट हब्स से मैंने इसका पावर सप्लाई भी मंगवाई थी। ये है 80+ सिल्वर, मैं मिनिमम 80+ ब्रॉन्ज रिकमेंड करूँगा। 650 वाट की पावर सप्लाई मंगवाई है मैंने, क्योंकि आगे चल के मैं इसमें ग्राफिक्स कार्ड भी लगाने वाला हूँ। तो टोटल हमारी बिल्ड लगभग 50,000 रुपये के आसपास हो जाएगी। चलिए अब पीसी बिल्ड करते हैं। इन सब पार्ट्स की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो ये है हमारा मदरबोर्ड, ये है MSI का B650 जो कि AM5 सॉकेट पर बेस्ड है, आप देख सकते हैं। तो हमने मदरबोर्ड को निकाल कर बॉक्स के ऊपर रख लिया है। अब सबसे पहले इसके ऊपर CPU लगाएंगे। तो दोस्तों, ये रहा हमारा CPU। ये है Ryzen 5 8600G। इसमें इनबिल्ट ग्राफिक्स कार्ड है, अगर ग्राफिक्स कार्ड नहीं लगाना है तो इससे काम चल जाएगा। अगर बाद में आपको ग्राफिक्स कार्ड अपग्रेड करना है तो कर सकते हैं। इसको हम कॉर्नर से पकड़ेंगे अच्छे से, ताकि नीचे की पिन्स डैमेज ना हो। इस तरह से होता है हमारा प्रोसेसर। ये नीचे पिन्स होती हैं इसमें बहुत सारी। अब इसको मदरबोर्ड पर इंस्टॉल करने के लिए इसका लॉक खोलेंगे। अगर आप ध्यान से देखें तो इस प्रोसेसर पर कॉर्नर में एक गोल्डन कलर का निशान है, और सेम निशान और सेम ट्रायंगल मदरबोर्ड पर ही है। तो इसको निशान को मैच करते हुए इस तरह से प्रोसेसर को रख देंगे, और इसको रखने के बाद इस तरह से लॉक कर देंगे। इस प्रोसेसर के ऊपर हम कूलिंग फैन इंस्टॉल करेंगे। उसके लिए इसमें जो प्री बिल्ट ब्रैकेट्स हैं उनको निकालना पड़ेगा, उनको निकालते हैं। ये हमारा कूलिंग फैन, ये AMD के साथ प्रोसेसर्स आते हैं, उनके बॉक्स में साथ ही आता है। और कूलिंग फैन को लगाने से पहले प्रोसेसर के ऊपर लगाना पड़ेगा हीट सिंक थर्मल पेस्ट। आप देख सकते हैं मेरे पास में Zebdonics का थर्मल पेस्ट है। अब इसको मैं पुराने डेबिट कार्ड की मदद से पूरे में फैला लूँगा। तो हमारा थर्मल पेस्ट पूरे CPU के ऊपर इवनली फैल गया है। अब इसके ऊपर लगाएंगे कूलर। तो ये हमारा CPU कूलर, इसको हम CPU के ऊपर इस तरह से रख देंगे।
इसको टाइट कर देंगे। इसको डायगनली टाइट करते हैं ताकि थर्मल पेस्ट पूरे सीपीयू के ऊपर इवनली फैले। सीपीयू फैन को इंस्टॉल करने के बाद सीपीयू फैन के कनेक्शंस को मदरबोर्ड के साथ इस तरह से कनेक्ट कर देंगे। ये है हमारी रैम स्टिक, ये है 16 GB रैम और ये 6000 मेगाहर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी सपोर्ट करती है। इसको हम इस तरह से मदरबोर्ड पर इंस्टॉल कर देंगे। रैम को इंस्टॉल करने के बाद हम करेंगे एसएसडी को इंस्टॉल। ये हमारी एसएसडी, इस तरह से हम अपनी एसएसडी इंस्टॉल कर लेंगे। इस सीपीयू के साथ में हमको डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड को इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, तो हमारा मदरबोर्ड तैयार हो गया है। अब चलते हैं कैबिनेट की तरफ। मदरबोर्ड को बनाने के बाद सीपीयू में पावर सिस्टम को इंस्टॉल करेंगे। ये है हमारा पीएसयू, ये है 650 वाट का, ताकि अगर डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड लगाना हो बाद में तो लगा सकते हैं। और ये 80+ सिल्वर सर्टिफाइड है। अच्छी क्वालिटी का पीएसयू लगाना बहुत ज़रूरी है, वरना आपकी मदरबोर्ड और सीपीयू डेड हो सकता है। अब हम हमारे कैबिनेट में अपनी पावर सप्लाई इंस्टॉल करेंगे। पावर सप्लाई को सीपीयू से इंस्टॉल करने के बाद में सीपीयू के बैक पर आईओ प्लेट को इंस्टॉल करेंगे और उसके बाद मदरबोर्ड को सीपीयू के अंदर इंस्टॉल कर देंगे। मदरबोर्ड के 4 स्क्रूज हमको मदरबोर्ड के बॉक्स के अंदर ही मिलते हैं, उनको हम चैसी से टाइट कर देंगे।
पहली बार सिस्टम को बूट किया है। देखिए अब बायोस में जाकर देखते हैं। देखिए मदरबोर्ड ने CPU और रैम को एक्सेप्ट कर लिया है। अब इस पर विंडोज़ इंस्टॉल करेंगे। उसके लिए मेरे पास पहले से ही बूटेबल डिस्क है। अब इसको CPU में लगाकर विंडोज़ इंस्टॉल करते हैं। ये देखो विंडोज़ इंस्टॉल होने लगी है, 10% कंप्लीट हो गई है।